आदमी को जादुई माचिस की डिब्बी मिली, लेकिन वह नहीं जानता था कि इसका उपयोग कैसे किया जाए। तभी गंजा चच्चा उससे लाइटर उधार लेने आया और आदमी ने माचिस जला दी। तीली जलते ही चच्चा की सिगरेट गायब हो गई और आदमी के बाल विचित्र हो गए और आदमी देख के हैरान हो गया। आदमी माचिस का जादू समझ नहीं पाया, तभी वह बाल कटवाने चला गया और माचिस जला देता है। जलती हुई तीली को आदमी देखता है कि वह अंगूठी में परिवर्तन हो गया। तभी आदमी खुश हो जाता है और वह सैलून के बाहर भिखारी की मदद करने लगता है। भिखारी को अमीर बनाने की बात करने लगता है, लेकिन भिखारी पागल समझकर चला जाता है। किंतु आदमी माचिस जला देता है और भिखारी महिला बन जाती है। तभी आदमी महिला को गॉड से पैसे मांगने को बोल देता है और माचिस जला देता है, जिससे कि माचिस के जादू से नोट के बंडल आ जाते हैं। महिला उठाकर चली जाती है और आदमी गॉड को धन्यवाद करने लगता है।